गब्बर साहब ऑस्ट्रेलियन पैरेट किस वजह से पकड़ रहा है? जैसा कि आप सब दोस्तों को पता है कि हमारे काफी सारे ऑस्ट्रेलियन पैरेट मर गए थे, तो गब्बर साहब को मैंने कहा कि जो बीमार ऑस्ट्रेलियन पैरेट है तो इनको पकड़ के ले आए। तो अभी इनको देखते हैं कि इनको कौन सी बीमारी लगी हुई है। ऑस्ट्रेलियन पैरेट देखने के बाद एक तो इनके पाँव खराब है और दूसरा इनकी आंखें खराब है। तो फाइनली इनकी दवाई लेने के लिए मेडिकल पे पहुंचे तो हमने इनकी हालत बताई कि ये वाला मसला है, तो उन्होंने ये वाली हमें दवाई दी। अगर आप दोस्तों के पेट्स का कोई मसला हो तो इस मेडिकल से आके दवाई ले सकते हैं। दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को जल्दी फॉलो और सब्सक्राइब कर लें। फाइनली हम मेडिसिन लेने के बाद अपने घर की तरफ चल पड़े।